क्या आपको हल्की खांसी या बुखार के लिए बार बार डॉक्टर के चक्कर काटने में तकलीफ होती है? क्या आपको ऐसा भी लगता है कि अंग्रेजी दवाइयों के अलावा इनका और कोई दूसरा इलाज भी नहीं है? अगर हाँ, तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। अब आपको अपनी बीमारियों के लिए महंगे इलाज की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब आपके पास प्राकृतिक तरीका जो आ गया है। कई लोगों को इस पर विश्वास नहीं होगा, मगर हमारी खुद की रसोई में ही इतनी सारी दवाइयाँ छुपी रखी हैं कि हम उन्हें देखकर भी नज़रअंदाज कर देते हैं। आज हम आपको एक पुराना नुस्खा बता रहे हैं जो शायद ही आपकी दादी नानी ने आपसे शेयर किया होगा। यह नुस्खा है नमक, 1 छोटा चम्मच, काली मिर्च आधा छोटा चम्मच और नींबू कुछ बूंद के रस से 7 तरह की बीमारियों को ठीक करने का। जी हाँ, आपकी जानकारी के लिए हम नीचे बताएंगे कि यह कौन कौन सी बीमारियों को ठीक कर सकता है। बंद नाक को खोले, इन तीनों का मिश्रण अगर गर्म पानी के साथ लिया जाए तो यह शरीर में गर्मी का उत्पादन करके नाक की नली में हुई सूजन को कम करेगा और बंद नाक को खोलेगा। गले के दर्द में राहत दिलाए, इस मिश्रण में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो गले में पनप रहे बैक्टीरिया का नाश करके गले के दर्द से राहत दिलाता है। गॉलस्टोन ठीक करे, यदि इन तीनों मिश्रण के साथ जैतून का तेल भी मिला लिया जाए और फिर इसका सेवन किया जाए तो यह मिश्रण बड़ा ही पावरफुल बन जाता है। तब यह मिश्रण गॉल ब्लैडर में एकत्रित स्टोन्स को घुलने में मदद करता है, लेकिन इसको नियमित लेना होगा। वजन घटाए, रोज सुबह खाली पेट गर्म पानी के साथ इस मिश्रण को लेने से शरीर का मेटाबॉलिज्म तेज होता है और वजन घटाने में मदद मिलती है। दांत दर्द में राहत, इस मिश्रण को गर्म पानी में मिलाकर कुल्ला कीजिए, आपका दांत दर्द खत्म हो जाएगा। फ्लू भगाए, अगर इस मिश्रण को शहद के साथ खाएं तो फ्लू पैदा करने वाले वायरस और रोगाणुओं की छुट्टी हो जाती है। मतली कम कर देता है, ये तीनों मिश्रण आपके पेट में बढ़े हुए एसिड को कम कर देते हैं, इसलिए आपको जब भी मतली या एसिडिटी का एहसास हो तो इसे लेना ना भूलें।